हेलो फूडीज, वेलकम टू नेल्स किचन। सर्दियों का मौसम है और ठंड धीरे धीरे करके बढ़ रही है। ऐसे में छोटे बड़े सभी बच्चों को गले में खराश, सर्दी खांसी की तकलीफ रहती है। तो ऐसे में अगर आप उन्हें ये गुड़ के बने कफ ड्रॉप्स देते हैं तो उन्हें काफी राहत रहती है। इसे आप घर के बड़े बुजुर्ग को भी दे सकते हैं और आप खुद भी इसे ले सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई को गर्म करने के लिए रखा है, जिसमें हम डालेंगे 2 टीस्पून पानी। पानी हम इसलिए डाल रहे हैं कि जब हम गुड़ को इसमें डाल के गर्म करेंगे तो गुड़ जल न जाए। तो यहाँ पे हमने लिया है 1 कटोरी गुड़, और गुड़ को आपको ग्रेट करके ले लेना है या फिर छुरी से इसे अच्छे से चॉप करके ले लेना है। तो ये बहुत जल्दी से पिघलने लगेगा। हम यहाँ पे इसे अच्छे से पिघला लेंगे और फिर हम इसे छलनी में छान लेंगे, क्योंकि गुड़ जो होता है उसमें थोड़ा बहुत कचरा होता है। तो हम यहाँ पे जो कफ ड्रॉप्स बना रहे हैं उसके लिए हम इसे छान लेंगे। हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है और आप देख सकते हैं यहाँ गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसे छलनी में छान लेते हैं। छानने के बाद हम गुड़ को पकाएंगे। ये देखिए, इसमें आपको कचरा दिख रहा है, तो गुड़ को छानना बहुत जरूरी है। इसे एक बार गर्म कर ले इस तरीके से और फिर छान ले। अब हम इसका यूज करेंगे। तो अब हम फिर से कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख रहे हैं और इसमें हम छाना हुआ गुड़ डाल देते हैं और अब हम इसे पकाएंगे अच्छे से। हम यहाँ पे इसके कफ ड्रॉप्स बना रहे हैं, तो आपको गुड़ को अच्छे से पका लेना है, पर ध्यान रखना है कि गुड़ जल न जाए, नहीं तो ये कड़वा हो जाएगा। थोड़ी देर पकने के बाद आप देख सकते हैं गुड़ की किनारियां उठने लगी है और यहाँ पे छोटे छोटे बबल्स हो रहे हैं, यानी कि गुड़ पक रहा है। गुड़ को पकाते वक्त आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि आपको गैस की फ्लेम बहुत ही धीमी रखनी है और इसे कंटिन्यू चलाते हुए आपको इसे पकाना है। यहाँ देखिए गुड़ में बबल उठना शुरू हो गए हैं, गुड़ पकना शुरू हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा जिंजर पाउडर और यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। ये सारी चीजें आपको सर्दी और खांसी में राहत देता है, तो आप इसे जरूर डालें। वैसे तो आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं, पर गुड़ में ऑलरेडी नमक होता ही है, तो हम यहाँ पे नमक नहीं डाल रहे हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी गांठ या गुठली ना रहे। ये देखिए अच्छे से मिक्स भी हो गया है और इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। ये धीरे धीरे करके गुड़ पकना शुरू हो गया है। इसे एक बार हम चेक करते हैं। इसके लिए हमने ली है 1 कटोरी में थोड़ा सा पानी और इससे डालते ही ये फैल चुका है, तो यहाँ गुड़ हमारा कच्चा है। उसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे बबल उठ रहे हैं, तो ये गुड़ अभी पकना शुरू ही हुआ है। जब ये पकने लगेगा तो यहाँ इसका टेक्सचर भी चेंज हो जाएगा। ये देखिए पकना शुरू हो गया है और यहाँ पे जो बबल्स उठ रहे हैं वो भी बहुत छोटे छोटे बन रहे हैं। तो यहाँ पे गुड़ हमारा पक रहा है। इसे आपको खास एकदम स्लो फ्लेम पे ही पकाना है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, देखिए कितनी स्लो फ्लेम है। अगर आप फास्ट फ्लेम करेंगे तो गुड़ कड़वा हो जाएगा, एकदम जल जाएगा। यहाँ पे हम इसे फिर से एक बार चेक कर लेते हैं कटोरी में। देखिए हम डाल रहे हैं तो भी बहुत आसानी से नहीं गिर रहा है और यहाँ पे गुड़ की गोली भी बहुत अच्छे से बन गई है, यानी हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर लेते हैं और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। इसे कढ़ाई भी अभी एकदम गर्म है, तो हम इसमें इसे नहीं रखेंगे। बाउल में निकालने से हम इसके ड्रॉप्स आसानी से बना सकते हैं, तो हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। ये तैयार हो गया है।
तो हम इसके ड्रॉप बना लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक प्लेट में आइसिंग शुगर डाल दिया है और इसमें थोड़े थोड़े छेद कर लिए हैं उंगली से, यानी कि हॉल बना लिए हैं। अब हॉल में हम यहाँ पे ये मिक्सचर डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके चम्मच से, जैसे ये गोली बन जाएगी। हम यहाँ पे सारी ही गोली बना लेंगे। आइसिंग शुगर से आपको इसे निकालने में बहुत आसानी होती है और आइसिंग शुगर से ये एक दूसरे में चिपक भी नहीं जाते। यहाँ पे मेरे पास ये सिलिकॉन शीट है, इसके ऊपर भी मैं ये ड्रॉप बना लेती हूँ। और अगर आपके पास ये सिलिकॉन शीट नहीं है तो आप बटर पेपर यूज कर सकते हैं या फिर पैराचमेंट पेपर भी ले सकते हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल है आप यूज कर सकते हैं। ये ड्रॉप बहुत आसानी से निकल जाते हैं। ये आपको सर्दी खांसी में राहत भी देते हैं और गले की खराश भी मिटा देते हैं। छोटे बच्चों को भी आप ये जरूर दें। उनके लिए हम यहाँ पे ये जो लॉलीपॉप की स्टिक्स आती हैं उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। इसे हम इसमें रख रहे हैं। ये थोड़ा गुड़ गरम है तो इसमें बहुत आसानी से चिपक जाएगी। तो अगर मार्केट में ये बहुत आसानी से मिल जाती है, अगर मिलती है तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। तो बच्चों को ये अच्छी भी लगती है और बहुत आसानी से वो ये खा भी लेते हैं। खास करके छोटे बच्चे होते हैं जो, उनको ठंडा होने के बाद हम इसे इस तरीके से निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं बहुत आसानी से निकल जाते हैं ये ड्रॉप्स। और हम यहाँ पे इसके ऊपर भी थोड़ा थोड़ा पाउडर शुगर डाल देते हैं। ये देखिए हम इसे जो स्टिक बनाई है इसे भी इस तरीके से रोल कर लेंगे। रोल करने से ये आपस में एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं और आप इन्हें बच्चों को आसानी से दे सकते हैं। तो अगर रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर जरूर करिए। थैंक यू।